नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं इंडिया डेली। आपके साथ मैं हूं शिवम दत्त मेहता। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक बार रुख कर लेते हैं 50 बड़ी खबरों का। पीएम मोदी का 2 दिवसीय महाराष्ट्र दौरा। पीएम मोदी एयरपोर्ट की देंगे सौगात। ब्रिटिश पीएम से भी करेंगे मुलाकात। दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस के 9वें संस्करण का उद्घाटन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया उद्घाटन। आईएमसी 2025 के उद्घाटन कार्यक्रम में पीएम ने कहा, आईएमसी आयोजन एशिया का सबसे बड़ा डिजिटल प्रौद्योगिकी फोरम बन गया है। 2 दिवसीय भारत यात्रा पर ब्रिटिश पीएम की स्टारमर। मुंबई एयरपोर्ट पर सीएम फडणवीस ने किया स्वागत। वायुसेना के 93वें स्थापना दिवस पर एयर चीफ मार्शल का बयान। कहा, पाकिस्तान को सिर्फ 4 दिनों में धूल चटाई। हमारे वायु वीरों ने हर युग में इतिहास रचा। जम्मू कश्मीर के डोडा में भूस्खलन के बाद भीषण तबाही। एक वाहन पर पत्थर गिरने से एक व्यक्ति की मौत, 5 गंभीर रूप से घायल। जेएनके के अनंतनाग में एसआईए की बड़ी कार्रवाई। टेरर फंडिंग को लेकर एसआईए की टीम ने मारा छापा। केरल और तमिलनाडु में ईडी की बड़ी कार्रवाई। लग्जरी कार तस्करी और हवाला नेटवर्क पर छापेमारी। ईडी की कार्रवाई में फिल्म सितारों के ठिकाने भी शामिल। गोरखपुर में लगे आई लव मोहम्मद के पोस्टर। विवादित बैनर से इलाके में मचा हड़कंप। पुलिस ने 3 लोगों को हिरासत में लिया। जयपुर अजमेर हाईवे पर भीषण हादसा। गैस सिलेंडर से भरे ट्रक में लगी आग के बाद कई धमाके हुए। हादसे में एक शख्स की मौत हो गई। राजस्थान के सीकर में न्यू रेलवे स्टेशन के पास हादसा हो गया। मालगाड़ी के ट्रेन के 36 डिब्बे पटरी से उतरे। मालगाड़ी के डिब्बे गिरने से रेलवे ट्रैक बाधित। राजस्थान के मुख्यमंत्री ने की समीक्षा बैठक। राज्य के गृह विभाग के साथ समीक्षा बैठक की। इस दौरान कई अहम मुद्दों पर चर्चा की। एटा में पूर्व विधायक रामेश्वर सिंह यादव जेल से जमानत पर हुए रिहा। जैथरा में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए रो पड़े। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। दिल्ली में ऑनलाइन जॉब फ्रॉड गैंग का भांडाफोड़। वेस्ट डिस्ट्रिक्ट साइबर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। मामले में 3 आरोपी गिरफ्तार। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की बड़ी कार्रवाई। मिलावटी देसी घी के साथ 2 आरोपी को किया गिरफ्तार। बरेली में मुठभेड़ में शातिर बदमाश गिरफ्तार। आरोपी के पास से तमंचा कारतूस बरामद। बागपत में 25,000 का इनामी बदमाश मुठभेड़ में गिरफ्तार। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में आरोपी घायल। सहारनपुर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ में एक स्ट्रीट शीटर बदमाश गोली लगने से घायल। तमंचा और जिंदा कारतूस बरामद। बिहार के बेतिया में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। पिकअप से 648 लीटर विदेशी शराब बरामद। पुलिस ने 3 शराब तस्कर को किया गिरफ्तार। नोएडा में डिजिटल अरेस्ट ठगी का पर्दाफाश हुआ। पुलिस अधिकारी बन 40 लाख की ठगी करने वाला गिरफ्तार। गाजियाबाद में पुलिस ने देह व्यापार गिरोह का किया भंडाफोड़। पुलिस ने 8 आरोपियों को गिरफ्तार किया। यूपी के बांदा में अवैध रूप से चल रहे पटाखा फैक्ट्री का भांडाफोड़ हुआ। पुलिस ने भारी मात्रा में पटाखे बरामद किए। 2 आरोपी भी गिरफ्तार। यूपी एसटीएफ को मिली बड़ी सफलता। ऑनलाइन गेमिंग और लॉटरी स्कैम का किया भांडाफोड़। गिरोह के 2 सदस्य को किया गिरफ्तार। छत्तीसगढ़ के मनेन्द्रगढ़ में हाथी ने महिला को रौंदा। महिला और उसके बच्चे घर में सो रहे थे, तभी हाथी ने किया हमला। दोनों का इलाज जारी। एमपी के बालाघाट में 2 महिलाओं ने की एक महिला की हत्या। पति से अवैध संबंध के शक में सहेली के साथ मिलकर गला घोंटा। 3 आरोपी गिरफ्तार। गाजियाबाद में युवक की गोली मारकर हत्या। 3 हमलावरों ने युवक के मुंह में पिस्टल डालकर मारी गोली। आरोपियों की तलाश में जुटी पुलिस।
एमपी के जबलपुर में पुरानी रंजिश को लेकर दिन दहाड़े फायरिंग, होटल मालिक पर 4 राउंड फायरिंग की, काउंटर के नीचे छिपकर बचाई जान। कानपुर उन्नाव रेलवे ट्रैक पर दर्दनाक हादसा, ट्रेन की चपेट में आने से सब्जी विक्रेता की मौत, ट्रैक पर मची अफरा तफरी। दिल्ली के उत्तम नगर में बैंक में लगी आग, शॉर्ट सर्किट बताई जा रही आग लगने की वजह, दमकल की गाड़ियों ने पाया आग पर काबू। कन्नौज में शारदीय पूर्णिमा के दिन हुआ रावण दहन, पुरानी परंपरा के मुताबिक शारदीय पूर्णिमा के दिन किया जाता है रावण दहन। उन्नाव में दशहरे के 5 दिन बाद हुआ रावण दहन, 153वीं ऐतिहासिक रामलीला का भी हुआ समापन, रामलीला मैदान जय श्री राम के जय घोष से गूंजा। वैष्णो देवी यात्रा फिर से शुरू, खराब मौसम के कारण बंद हुई थी यात्रा, श्रद्धालुओं के खिले चेहरे। जम्मू कश्मीर के पुंछ में बर्फबारी के बाद मुगल रोड बंद हुआ, कड़ी मशक्कत के बाद मुगल रोड पर एक तरफा यातायात बहाल। करनाल में अमेरिका की नागरिकता दिलाने के नाम पर 2 करोड़ 35 लाख की ठगी, टेंशन में महिला की हुई मौत। हरियाणा में बदला मौसम का मिजाज, तापमान में आई भारी गिरावट, अधिकतम तापमान 11.6 डिग्री सेल्सियस तक लुढ़का। आयुष्मान खुराना की अपकमिंग फिल्म थामा का नया गाना रिलीज हुआ, गाने में नोरा फतेही ने जबरदस्त डांस मूव्स से फैन का दिल जीता। ऋषभ शेट्टी की कांतारा चैप्टर 1 बॉक्स ऑफिस पर धुआंधार कर रही है परफॉर्म, फिल्म ने मंगलवार को भी रिकॉर्ड तोड़ कमाई की। पाकिस्तान सेना पर टीटीपी का हमला, सेंट्रल कुर्रम में टीटीपी ने किया हमला, पाकिस्तान के 11 सैनिक ढेर, कई घायल। कैलिफोर्निया के गवर्नर ने दिवाली को राजकीय अवकाश घोषित किया, गवर्नर गैविन न्यूसम ने एबी 268 विधेयक पर हस्ताक्षर कर इसे कानून बना दिया। कनाडा के पीएम ने राष्ट्रपति ट्रंप की तारीफ की, कहा ट्रंप भारत पाक के बीच शांति लाए, वो स्पेशल राष्ट्रपति हैं, दुनिया भर में जंग रुकवाने का क्रेडिट दिया। यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की का दावा, कहा रूसी ड्रोन और मिसाइलों में पश्चिमी देशों के पार्ट्स मिले, इनकी संख्या 1 लाख से ज्यादा। चीनी ड्रोन शो में अजीबोगरीब दुर्घटना, आतिशबाजी शो के दौरान ड्रोन दुर्घटनाग्रस्त हुए, हादसे के बाद आसमान से आग बरसी।